हाँ जी, कौन सी नस्ल है? पंजाबी नस्ल है जी। पंजाबी नस्ल। मकोया जी। पहचान क्या है इसकी? देखो, एक आंख काली है। दोनों ही काली है इसकी। अच्छा, दोनों ही काली है। हाँ जी, दुमचिरा है जैसे ये। कौन सी? दुमचिरा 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 नस्ल। देखो पूंछ में ये पर जैसे दुमचिरा चिरा नस्ल। है। अच्छा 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 ये अच्छा। दुमचिरा नस्ल है ये। बहुत उड़ता है ये। ये गाँव छोड़ता नहीं, चाहे कहीं किसी गाँव में ले जाकर उड़ा लो, वहीं उड़ जाएगा। अच्छा, ऐसे उड़ेगा वहीं और वहीं गिरेगा फिर ये ऐसी नस्ल इधर है। घुमाना थोड़ा, दूसरी आंख दिखाना, तुम और घुमाओ। अच्छा, दोनों आंखें काली हैं। काली है जी इसकी। कीमत इसकी? कीमत इसकी तो 8-10 हज़ार रुपये है। अच्छा हाँ जी। कहीं भी ले जाकर उड़ो, बहुत बाजी जीत रखी है जिसने। अच्छा कहीं भी ले अच्छा जाकर छोड़। अच्छा अच्छा। हाँ जी।